एक भेड़िया कुत्ता पानी पी रहा था। तभी एक दूसरा कुत्ता पानी पीने के लिए उसके करीब आता है, पर यह कुत्ता उस पर चिल्लाकर उसे यहाँ से भगा देता है और बाकी कुत्तों को भी ये भेड़िया पानी पीने नहीं देता, क्योंकि ये खुद को सबका बॉस समझता है। फिर इनमें से एक कुत्ते को ये सब कुछ अच्छा नहीं लगता और वो दूसरी जगह पर जाकर अपने पाँव की मदद से बर्फ तोड़कर दूसरों के लिए पानी का इंतजाम करता है। फिर सारे कुत्ते अपने बॉस को छोड़कर इस कुत्ते के पास चले जाते हैं और सभी इस कुत्ते के साथ मिलकर पानी पीते हैं। तो दोस्तों, आप बताएं बॉस और लीडर में क्या फर्क होता है? वो आपको ये वीडियो देखकर समझ आ गया होगा।